हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्रदर्स एजुकेशन हब के चैनल BEH क्लासेस पर। दोस्तों, तो आपको पता चल ही गया होगा कि रोल नंबर आ चुके हैं और कई मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स को नहीं पता चला कि रोल नंबर्स आ चुके हैं। कल के रोल नंबर आए हुए हैं। तो वीडियो कब की बना दी है और अपलोड करने में थोड़ा टाइम लग गया। तो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, जो बातें उसको सुनिएगा आराम से। कि हमारे साथ कम से कम 500 प्लस स्टूडेंट्स जो हैं वो चंडीगढ़ एडमिट के जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो आप क्या कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में क्या लेके आने वाले हैं सुनिएगा। हम ये वाला परफॉर्मा सारे बच्चों का इकट्ठा करेंगे और उसकी एक लिस्ट बनाएंगे एक्सेल में, और उसकी शिफ्ट देखेंगे, टाइम देखेंगे, डेट देखेंगे और उसका जो वेन्यू देखेंगे कि उसका जो एग्ज़ाम है वो कौन सी लैब में है। तो सबकी लैब के जो कीबोर्ड्स हैं उसकी एक लिस्ट बनाई जाएगी और वो लिस्ट मैं बच्चों तक प्रोवाइड करवाऊंगा कि कौन सी लैब में कौन सा कीबोर्ड आ रहा है। तो यदि आप भी इसमें साथ देना चाहते हैं तो आपको हमें आपका कुछ भी नहीं चाहिए। आप जिसको मैंने सिर्फ बॉक्स में लिख रहा हूँ, जिस चीज़ को मैं बॉक्स में लिख रहा हूँ सुनिएगा, जिस चीज़ को मैं सिर्फ बॉक्स में लिख रहा हूँ ये आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए। व्हाट्सएप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ठीक है, आपको नंबर दे देता हूँ व्हाट्सएप का। 75975007 ठीक है, तो ये व्हाट्सएप का नंबर है, यहाँ पे आप ये भेज सकते हैं जिससे मैं एक लिस्ट बना पाऊँ और बच्चों तक पहुँचा पाऊँ चीज़ें कि कौन सी लैब में कौन सा कीबोर्ड यूज़ होने वाला है और कौन सी लैब में कैसे कैसे ट्रीट किया जाता है, कैसे कैसे उनको बिठाया जाएगा, कैसा कैसा मटेरियल आएगा। तो वो सारी बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में। पर उसके लिए आपको मेरा साथ देना होगा। व्हाट्सएप पे मुझे ये वाला स्क्रीनशॉट लेके, बस इतना इतना ही चाहिए, आपका नाम नहीं चाहिए, आपका रोल नंबर नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ आप हमें व्हाट्सएप करें, सिर्फ इतनी चीज़। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। उसके बाद हमारा एक टेलीग्राम का चैनल है। व्हाट्सएप पे जैसे आप मैसेज करोगे तो हम आपको लिंक देंगे। वहाँ पे हम फ्री स्टडी मटेरियल मतलब टाइपिंग मटेरियल जो है प्रोवाइड करवा रहे हैं डेली का। 10 टाइपिंग मटेरियल हमने वहाँ पे प्रोवाइड करवा दिए हैं। तो बच्चों का कहना ये है कि वो बहुत ज़्यादा टफ है। तो देखो भी बच्चों, टफ और आसान आपकी तैयारी बनाएगी। कौन सी चीज़ मुश्किल है या कौन सी चीज़ आसान है वो आपकी तैयारी पे डिपेंड है, आपकी प्रिपरेशन पे डिपेंड है, आपकी प्रैक्टिस पे डिपेंड है। आप किसी मटेरियल को टफ कह सकते हो, बड़ी बात नहीं है, बट यदि आप उसको अच्छे लेवल पर तैयार करोगे और वहाँ भी आपको टफ मिल गया, क्योंकि अपने से पूछ कर एग्ज़ाम का पैटर्न नहीं तैयार होगा, अपने से पूछ कर मटेरियल तैयार नहीं होगा। कि मान लो मेरा नाम राहुल है या किसी का नाम भी राहुल है, ठीक है, तो ऐसे फ़ोन नहीं आएगा, राहुल जी आपका एग्ज़ाम है 2 से 3, तो बताइए आपको कौन सा मैटर चाहिए। ठीक है, तो इस चीज़ को आप भूल जाइए कि मैटर आसान है या मुश्किल है। आपको जो मटेरियल मिल रहा है फ़ॉन्ट साइज़ 12 आएगा। कई बच्चे ये भी दिक्कत कह रही है सर मटेरियल बहुत छोटा है। तो इस चीज़ों से आप दूर रहिए और अपना काम करिए जो आपको प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद की बात है उसके बाद की बात है कि पेड स्टडी मटेरियल भी हमारे पास हैं। पेड स्टडी मटेरियल भी हमारे पास हैं, आप व्हाट्सएप करके पेड स्टडी मटेरियल भी ले सकते हो। काफ़ी बच्चों ने लिया है, काफ़ी अप्रिशिएट किया है। 400 से प्लस बच्चों ने हमारा पेड स्टडी मटेरियल ले लिया है। तो आप भी यदि लेना चाहते हैं और अपने एग्ज़ाम को अच्छे लेवल पर लेके जाना चाहते हैं, तैयारी को अच्छे लेवल पर लेके जाना चाहते हैं, तो पेड स्टडी मटेरियल भी ले सकते हैं। ये रेट नहीं लिखा भी, ये मैं कॉन्टैक्ट नंबर ही लिखा है। ठीक है, और पूरा कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वैसे मैंने पहले भी लिख दिया था। और भी किसी भी प्रकार की एक चाहिए हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और कमेंट करें तो ज़्यादा अच्छा है। और उसके अलावा हम एक और वीडियो कल तक अपलोड कर देंगे जिसमें बच्चों के डाउट मैंने इकट्ठे किए थे कि बच्चों को टाइपिंग करते टाइम जो जो डाउट आ रहे हैं वो डाउट क्या है और कैसे चीज़ों को कवर करना है। जैसे बच्चों को डाउट आ रहा है कि लैब नंबर ये वाला डॉट है, लैब नंबर के बाद ये वाला डॉट है,
तो इस डॉट के बाद कितने स्पेस आएंगे, तो इस डॉट के बाद सुनिएगा एक स्पेस आएगा, इस डॉट के बाद एक स्पेस आएगा, ध्यान रखिएगा। और इस डॉट के बाद यहाँ पे जो डॉट लगा हुआ है इसके बाद 2 स्पेस आएंगे, समझ गए इस बात को। जैसे 2 बजे लिखना है तो 3.00 है, 3.00 तो इसमें कोई स्पेस नहीं आएगा, इसमें कोई स्पेस नहीं आएगा, ध्यान रखिएगा। जैसे ये कोमा लगा हुआ है साउथ कैंपस में, ये कोमा लगा हुआ है तो उसके बाद एक आएगा। जैसे यहाँ जैसे जैसे मैटर आपको दिख रहा है बस वैसे वैसे टाइप करके आना। देखो ब्लॉक में जो माइनस लगा हुआ है बीच में, इसके पहले और बाद में एक स्पेस दिया हुआ है, और सेक्टर 25 के पहले और बाद में कोई स्पेस नहीं दिया हुआ, तो इसमें नहीं देना और इसमें देना। जैसे जैसे मैटर लिखा हुआ आएगा वैसे वैसे आपको। सबसे बड़ी बात, ब्रैकेट के अंदर कोई स्पेस नहीं आएगा, ब्रैकेट के अंदर कोई स्पेस नहीं आएगा, ये एज इट इज़ लिखा जाएगा। ये सारी बातें मैं एक बहुत अच्छे लेवल पर तैयार करके आपके सामने लेके आ रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें किसी प्रकार की। हाँ, एक चीज़ और बतानी भूल गया कि बच्चों को रोल नंबर मिल ही नहीं रहा कि रोल नंबर है कहाँ। तो यदि मैं आपको रोल नंबर के बारे में बताऊं तो रोल नंबर कैसे मिलेगा आपको, तो सुनिएगा इस चीज़ को। सुनिएगा रोल नंबर आपको कैसे मिले। ये देखिए, आप अपने फ़ोन में जीमेल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जैसे ही आप जीमेल पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये पैटर्न खुल जाएगा। इस पैटर्न के बाद यदि आप अपने स्पैम बॉक्स में जाएंगे, ये आपको स्पैम बॉक्स दिखेगा, यहाँ पे दिख गया होगा सबको। इसको जैसे ही क्लिक करोगे, जिसके पास मेल नहीं आई तो स्पैम बॉक्स में जाके आपके पास मेल पड़ी होगी, समझ गए। और उस मेल में आपका रोल नंबर होगा, उसमें एक लिंक होगा, उस लिंक को सीधा क्लिक करते ही आपका रोल नंबर डाउनलोड हो जाएगा, उसमें भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसको फ़ोटोकॉपी करवा लें, और ध्यान रखिएगा उसको आप फ़ोटोकॉपी करवा लें, और 2 फ़ोटोकॉपी करवा लें, एक साथ में ले जाने के लिए और एक अपने पास सेव रखने के लिए, ठीक है। तो बाकी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा कि कैसे कैसे चीज़ें यूज़ करनी है, कैसा कैसा काम करना है। तो अब के लिए इतना ही। थैंक यू वेरी मच, गुड लक, अपना अपना ख्याल रखें, बाय बाय।